नमस्कार, हलचल में आपका स्वागत है। सबसे पहले नजर डालते हैं अपने शहर और आसपास की हलचल पर। अमृतसर बटाला रोड पर मेडिसिन फैक्ट्री में हुआ धमाका, 3 लोग हुए घायल। जालंधर कमिश्नरेट पुलिस ने फर्जी डिग्री बनाने वाले गिरोह का किया पर्दाफाश, 196 फर्जी डिग्रियों सहित 2 को किया काबू। अमृतसर बटाला रोड पर कुल्लू मिल वाली गली में उस समय अफरा तफरी मच गई जब एक मेडिसिन बनाने वाली फैक्ट्री में बड़ा धमाका हो गया। ये धमाका इतना जबरदस्त था कि फैक्ट्री के नजदीक बने कई घरों के कांच के शीशे तक टूट गए, जबकि इस धमाके की वजह से लगभग 3 लोग घायल हो गए। संबंध में जानकारी देते हुए प्रत्यक्षदर्शी ने बताया कि यह धमाका इतना जबरदस्त था कि फैक्ट्री के सामने एक घर में कुछ लोग मौजूद थे कि धमाके की वजह से फैक्ट्री के अंदर से निकले शीशे के टुकड़े उन लोगों को जा लगे, जिस कारण 3 लोग घायल हो गए। तो वहीं दूसरी तरफ फैक्ट्री मालिक का कहना है कि इसमें कोई बड़ा जानी नुकसान नहीं हुआ है, 3 लोगों को मामूली चोटें लगी हैं, लेकिन फैक्ट्री के अंदर मशीन फटने के कारण जबरदस्त धमाका हुआ जिस कारण फैक्ट्री के अंदर काफ़ी नुकसान हुआ है। तो वहीं मौके पर पहुंचे पुलिस जांच अधिकारी तरसेम सिंह ने कहा कि घायलों को इलाज के लिए अस्पताल भेजा गया है, बाकी मामले की जांच की जा रही है जिसके बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी। अमृतसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट। मैं फैक्ट्री के बिल्कुल सामने रहना, अहीं एकदम खाना खा रहे, एकदम ब्लास्ट होया बहुत तेज, सानू नहीं पता की गल होया किस तरह होया, एकदम धुआं धुआं हो गया जदों कि साडा साह घुटन लग गया, अंदर 2 बंदे इंजर्ड हुए ने, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣੋ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਇਹ ਮੈਡੀਸਨ ਦੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੋ ਗਿਆ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਮਾਹੌਲ ਤਾਂ ਦਹਿਸ਼ਤ ਭਰਿਆ ਹੋ ਗਿਆ। ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਵਜੇ ਰਹੇ ਸੀ ਭਾਈ? 4:35 ਦਾ ਕਰੀਬ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਧਮਾਕਾ ਹੋਇਆ? ਨਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ, ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਫੈਕਟਰੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਗਏ ਸਰ। ਹਾਲੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆ ਰਿਹਾ ਕੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਲਾਈਟ ਹੋਏਗੀ ਅੰਦਰ ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਅੰਦਰ ਹੋਇਆ ਕੀ ਹੈ। ਅੰਦਰ ਧੂੰਆਂ ਬੜਾ, ਕੀ ਬਲਾਸਟ? ਯੂਵੀ ਫਾਰਮਾਸਿਊਟੀਕਲ ਨਾਮ ਹੈ, ਮੈਡੀਸਨ ਦੀ ਫੈਕਟਰੀ ਸੀ, ਬਲਾਸਟ ਹੋਇਆ, ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਹਲੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਸਰ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਵਜੇ ਰਹੇ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ? ਇਹ ਕੋਈ ਅੱਧਾ ਪੌਣਾ ਘੰਟਾ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਮੌਕੇ ਤੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਸੀ। ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਇੰਜਰਡ ਹੋਏ? ਕੀ ਹਾਲਾਤ? 3 ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਸੁਪਰਫੀਸ਼ੀਅਲ ਇੰਜਰੀਜ਼ ਆਈਆਂ ਨੇ, ਕੋਈ ਮੇਜਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਸ ਜਸਟ ਲੈ ਕੇ ਫਸਟ ਏਡ, ਬਸ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਬਚਾਅ ਹੋ ਗਿਆ। ਨੁਕਸਾਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਿਆ? ਨੁਕਸਾਨ ਫੈਕਟਰੀ ਦਾ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਉਹ ਵੇਖਣਾ ਪੈਣਾ। ਆਪਣਾ ਸਾਨੂੰ ਆ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਹੋਈ ਆ, ਕਾਲ ਆਈ ਸੀਗੀ ਵੀ ਕੁੱਲੂ ਵਾਲੀ ਫੈਕਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇੱਕ ਦਵਾਈਆਂ ਵਾਲੀ ਫੈਕਟਰੀ ਆ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਲਾਸਟ ਹੋਇਆ ਵਾ। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਫਾਇਰ ਬ੍ਰਿਗੇਡ ਵਾਲੀ ਗੱਡੀ ਵੀ ਆਈ ਹੋਈ ਆ, ਅਤੇ ਦੇਖਿਆ ਵਾ ਜਿਹੜੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਰਨ ਸੂਰੀ ਜੀ, ਉਹ ਮਿਲੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ, ਅਤੇ ਉਹ ਇੱਕ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਊਡਰ ਸੁਕਾਉਂਦੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜੀ ਮਸ਼ੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਡਰਾਇਰ ਉਹਨੂੰ ਖੋਲਦੇ ਆ, ਉਹ ਮਤਲਬ ਜਾਂ ਤਾਂ ਓਵਰ ਹੀਟ ਹੋ ਕੇ ਫਟਿਆ ਵਾ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਫਾਲਟ ਆਇਆ ਉਹਦਾ ਕਰਕੇ ਛੱਡਿਆ ਵਾ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਫਟਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ 2 ਬੰਦੇ ਦੇ, ਇੱਕ ਔਰਤ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮਤਲਬ ਆਈ ਆ, ਸੱਟਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ, ਸਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਈ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਆਪਰੇਟਿਵ ਹੋਸਪਿਟਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਹੋਏ ਆ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਬਾਕੀ ਹੋਰ ਚੈੱਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਾ ਵੀ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਜਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਕੱਟਿਆ ਹੋਇਆ। ਟੋਟਲ ਕਿੰਨੇ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ? 3 ਨੇ, 2 ਜੈਂਟਸ ਨੇ, 1 ਲੇਡੀ। ਫੈਕਟਰੀ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ? ਦਵਾਈਆਂ ਦੀ ਫੈਕਟਰੀ ਆ, ਦਵਾਈਆਂ ਬਣਦੀਆਂ, ਗੋਲੀਆਂ ਬਣਦੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਡੀਸਨ ਦੀਆਂ। ਅਜੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹੀ ਹਾਂ, ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਜੋ ਆਊਗਾ ਦੇਖਾਂਗੇ, ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਪੁਲਿਸ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਸਵਪਨ ਸ਼ਰਮਾ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਿੱਚ ਜਲੰਧਰ ਪੁਲਿਸ ਕਮਿਸ਼ਨਰੇਟ ਨੇ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਕਦਮ ਉਠਾਉਂਦੇ ਹੋਏ 2 ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਪਾਸ ਸੇ 196 ਫਰਜ਼ੀ ਡਿਗਰੀਆਂ ਬਰਾਮਦ ਕਰ ਫਰਜ਼ੀ ਡਿਗਰੀ ਘੋਟਾਲੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਗਿਰੋਹ ਦਾ ਪਰਦਾਫਾਸ਼ ਕੀਆ ਹੈ। ਤੋ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਤੇ ਹੋਏ ਪੁਲਿਸ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਨੇ ਬਤਾਇਆ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਕੋ ਸੂਚਨਾ ਮਿਲੀ ਥੀ ਕਿ ਸ਼ਹਿਰ ਮੇਂ ਇੱਕ ਗਿਰੋਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜੋ ਫਰਜ਼ੀ ਡਿਗਰੀਆਂ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਥਾ। उन्होंने बताया कि सूचना के आधार पर पुलिस ने पुष्कर गोयल और वरिंदर कुमार, दोनों निवासी जालंधर को गिरफ्तार किया। वहीं उन्होंने बताया कि इनके पास से 196 फर्जी डिग्रियां, 53 स्टाम्प, 16 पासपोर्ट, 6 लैपटॉप, 3 प्रिंटर, 1 स्टाम्प बनाने की मशीन और 8 मोबाइल फोन बरामद हुए हैं। उन्होंने कहा कि इंजीनियरिंग, मेडिकल मैनेजमेंट सहित विभिन्न कोर्सों के लिए फर्जी डिग्रियाँ भी बरामद की गई हैं। उन्होंने कहा कि ये गिरोह पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, यूपी और अन्य राज्यों में काम करता है। उन्होंने कहा कि मामले की आगे की जांच की जा रही है। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन रजनीश शर्मा की।
एक जी फेक फेक जो सर्टिफिकेट्स स्टैंपिंग बनाने वाले जो गिरोह का पर्दाफाश जलंधर कमिश्नरेट पुलिस वालों किया गया है। जलंधर पुलिस की जी पी एस सदर की जी टीम हैगा एस पी कैंट के सुपरविजन हेठ इन्होंने बहुत ही बढ़िया काम किया है जिद असी जो दो बंदे है पुष्कर वरिंदर इन्हों जो अरैसट किया है। इन्हों को 196 फेक स्टैंप फेक डिग्रीज 53 फेक स्टैंप्स 16 पासपोर्ट 6 लैपटॉप 3 प्रिंटर 1 स्टैंप मेकिंग मशीन 8 मोबाइल फोन है असं इन्हों तो सीज किए हैं। देखिए बेसिकली जिन्हें भी एजुकेशन इंस्टीट्यूट है डॉक्टर्स है बैंक्स है सी एज है वटैवर जोड़े है प्रोफेसनल जोड़े है जो डिग्रीज है जोड़े डॉक्यूमेंटेशन है फेकली फेक जोड़े है करते हैं। इन्हों तो जरा इंक्रीमेंटिंग मटीरियल जरा बरामद होया है असी फोरेंसिक्स के लिए भेज रहे हैं और ये असी डीपली इन्वेस्टिगेट कराएंगे क्योंकि मैटर बड़ा सीरीयस है तो इनू देख के आगे जी फर्दर हैगी इन्हों की असी अज इन्हों को फर्दर पुलिस रिमांड से लेन की असी जी है रिक्वेस्ट देवे एंड इन्हों फर्दर इन्वेस्टिगेट तो पहले भी मामला दर्ज देखो जी ये जो पुष्कर गोयल है वो दो पर्चा पहला दर्ज है। द प्रीवियस FIR एक FIR डिवीजन नंबर 7 कमिश्नरेट पुलिस जलंधर की हैगी और भी सेम अंडर सैक्शन 420 469 468 403 चिटिंग तो रिलेटड है जी। अदर जी FIR है वो PS बरनला सिटी की हैगी 420 का जरा है एक पर्चा ये दर्ज है दूजे की एज ऑफ नाउ प्रीवियस क्रिमिनल हिस्ट्री नहीं पाई गई। स्टैंप्स वगैरह मिली है बैंक वगैरह की कोई बैंक का मुलाजम या सरकारी मुलाजम कोई भी नहीं बोल रहा है इसमें ये बड़ा सीरियस व्यू है एंड सीरियस मैटर है और इसमें व्हाटएवर जो भी इसमें इन्वॉल्व होगा हम सबको इससे टाइप किदा कर देसी पब्लिक ना देखो जी अभी तो असी अरेस्ट किया है एज ऑफ नाउ इन्वेस्टिगेशन जड़ी है फर्दर तफ्तीश बाकी इन्हें इंटरोगेशन लेके जड़ी इन्हों की मोडस ऑपरेंडी हैगी और कि बंदे कौन कौन इन्वॉल्व है और किस तरीके किस डेथ नाल गिवअप काम करता सी वो असी इस चीज़ को पता। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज और निरंकारी राजपिता रहमत जी की अगुवाई में संत निरंकारी मिशन की सामाजिक संस्था संत निरंकारी चैरिटेबल फाउंडेशन की ओर से निरंकारी सत्संग भवन छटियारापुर में विशाल रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया जिसमें संत निरंकारी सेवा दल के भाई बहनों संगतों और शहरवासियों की ओर से बढ़ चढ़ कर रक्तदान किया गया। इस अवसर पर अमृतसर जोनल इंचार्ज राकेश सेठी ने सभी संगतों को आशीर्वाद दिए। इस कैंप में श्री गुरु नानक देव अस्पताल अमृतसर और सिविल अस्पताल अमृतसर के ब्लड बैंकों की टीमों ने 207 यूनिट रक्त एकत्रित किया। इस मौके पर राकेश सेठी ने बताया कि संत निरंकार मिशन के सेवादारों में खूनदान को लेकर बड़ा उत्साह है। उनके द्वारा दान किए गए खून से किसी इंसान की बहुमूल्य जान बचाई जा सकती है और मानवता की सेवा में ये बहुत ही प्रशंसनीय कदम है। वहीं उन्होंने बताया कि संत निरंकारी मिशन द्वारा मानवता की भलाई और समाज की उन्नति के लिए कार्य किए जा रहे हैं। जनरलापुर से हलचल के लिए अश्विनी शर्मा की रिपोर्ट। आज कैंप 29 तारीख एतवार 29 सितंबर में लगाया गया है। ये सतगुरु बाबा गुरभजन महाराज की शहादत तो बाद जो बाबा हरदेव सिंह ने भी गद्दी पर विराजमान होए उन्होंने नाल ही ये सत्संग संदेश दिता कि ब्लड जोड़ा है वो नालिया च नहीं नाड़िया च रहना चाहिए क्योंकि बाबा गुरभजन सिंह जी जो शहादत थी तो बहुत ब्लड निकल के वो जिस उन्हें सफाई की सारा नालिया च गया इस करके ये जोड़ा है नाड़िया च फायदा करता है और किसी की भी जान बच सकती है जिड़ी के वध तो वध साढ़े संत महात्मा ब्लड दे रहे हैं। गिनी बुक में भी निरंकारी मिशन का जोड़ा नाम लिखा है तो अज भी मेरा ख्याल है कि 200 तो उपर 250 बोतल तक जो ब्लड डोनेट होएगा। ये सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज की कृपा के नाल सारे बड़ी श्रद्धा के नाल ब्लड दे रहे हैं उन्हें कोई बंदिश के नाल नहीं दे रहे और इन्हों का श्रद्धा ने दिता हुआ ब्लड जोड़ा है जदों भी किसी मरीज को लगेगा वो फायदा करेगा और उसको तंदुरुस्ती मिलेगी। ये कम से कम कोई 20 साल तो 37-38 साल तो मतलब 40 साल तो यह ब्लड दिता जा रहा है निरंकारी मिशन वालों और निरंकारी बंदो सतगुरु बाबा गुरभजन सिंह हरदेव सिंह महाराज की कृपा द्वारा शुरू होया अज उस तरह ये अज माता सुदीक्षा जी महाराज का वक्त है अज भी ब्लड दिता जा रहा है
क्योंकि देश काल के समय मुताबिक जिस तरह सतगुरु चलाता है उस तरह ये संगत जी चल रही है। ब्लड डोनेट करना एक बहुत ही अहम हिस्सा है हर एक इंसान के जीवन का। एक्चुअली इस दे नाल की हुंदा सी देखदे आ के अजकल दुनिया दे विच किसे नू अगर कोई बीमारी या फिर कोई सड़क हादसा एवें दा हो जांदा है जिसनू अचानक ही ब्लड दी लोड पै जांदी आ, अगर इसे ब्लड डोनेट कीता होया होवेगा और ब्लड बैंक दे विच सेव आ तो किन्नियां जानां नू बचा सकदा है। कई लोग बहुत डरते आ ब्लड ब्लड डोनेशन तो जो डरना वा वो बिल्कुल भी जरूरी नहीं है क्योंकि एक्चुअली ब्लड डोनेट करन दे नाल साडा ही उसके बेनीफिट आ। उस दे नाल की हुंदा है जो साडे ब्लड जो निकलता है उस तो बाद कुछ समय बाद ही नवा जो ब्लड का बनना शुरू हो जाता है। सो इसनों कोई डरन वाली गल बिल्कुल नहीं है कि शायद अगर मैं ब्लड डोनेट कर रहा तो मेरे अंदर कोई किसी तरह की कोई कमी हो जाएगी। ब्लड डोनेट करन दे नाल असीं मानवता दा बहुत ही ज़्यादा भला कर सकते हैं। जिवें मैं पहला भी कहा कि अगर किसी नूं अचानक ही ब्लड दी जो नीड पै जांदी आ तां उसनूं अगर उस ही टाइम ते प्रोवाइड हो जांदा तो एक जिंदगी बच सकती आ। जिवें असीं कहिंदे वी हाँ कि एक जिंदगी कितनी अहम है, कितने जो उसकी अनमोल है उसकी कोई कीमत नहीं पाई जा सकती। अगर वो मेरे ब्लड डोनेट करन नाल किसी भी जीवन बचदा पिया है तो इस तो और महत्वपूर्ण गल कोई हो ही नहीं सकती। मेरा नाम जसपाल शर्मा जी। जसपाल शर्मा जी आज ब्लड दिता वा, कितनी खुशी हो रही है। बड़ा वधिया लगा जी। चलो हाडा खून जे किसी दे काम आ जे सानू होर की चाहिदा, सानू इस तो वध खुशी होर की हो सकती है। ब्लड देना क्यों जरूरी है गबला? ਡਾਕਟਰਾਂ ਮੁਤਾਬਕ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਬਲੱਡ ਤੁਸੀਂ ਦਿੰਦੇ ਰਹੋ ਨਵਾਂ ਪੁਰਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇ ਤਾਂ ਵਧੀਆ ਵਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਡਾਕਟਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ 24 ਘੰਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਕੋਈ ਇੱਕ ਭਰਾਉਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਵੀ ਆਪਾਂ ਕਈ ਲੋਕ ਘਬਰਾ ਜਾਂਦੇ ਆ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਅਸੀਂ ਖੂਨ ਦੇ ਦਾਂਗੇ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋਊਗਾ, ਪਰ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਗੀ। ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਖੂਨ ਦਿੱਤਾ ਬੈਠਾ ਹਾਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਨਿੱਕੇ ਪੈਸੇ ਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੀ, ਬਿਲਕੁਲ 100% ਸਹੀ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਖੂਨਦਾਨ ਆ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਦੀ ਜਾਨ ਬਚ ਜਾਏ ਕਿਸੇ ਦੀ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਦਾਨ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਕਈ ਦਾ ਬਲੱਡ ਦੇਣ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹੋ ਕਹੂੰਗਾ ਵੀ ਕੋਈ ਘਬਰਾਉਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਗੀ। ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਵੀ ਇੰਨੇ ਵੀਰ ਬੈਠੇ ਆ ਖੂਨ ਦੇਣ ਡਏ, ਉਹ ਵੀ ਤੇ ਆਪਣਾ ਦਿਲ ਕੱਢ ਕੇ ਦੇਣ ਡਏ, ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਘਬਰਾਉਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਖੂਨ ਦਾਨ ਕਰੋ, ਇਹ ਖੂਨ ਖੂਨਦਾਨ ਮਹਾਂਦਾਨ ਆ। ਨਾ ਨਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਾਫੀ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆ ਦਿੰਦੇ ਰਹੀਦਾ ਵਾ, ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। 24 ਘੰਟੇ 'ਚ ਪੂਰਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਉੱਦਾਂ ਦੇ ਉੱਦਾਂ ਦੇ ਹੀ। ਉਮਰ ਮੇਰੀ ਲਗਭਗ 58 ਸਾਲ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਨਾਰਾਇਣ ਸੇਵਾ ਸਮਿਤੀ ਏਵਮ ਨਾਰਾਇਣ ਸੰਕੀਰਤਨ ਮਹਿਲਾ ਮੰਡਲ ਜਲੰਧਰ ਕੀ ਔਰ ਸੇ ਸਿੱਧ ਸ਼ਕਤੀਪੀਠ ਸ਼੍ਰੀ ਦੇਵੀ ਤਲਾਬ ਮੰਦਿਰ ਕਿ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਹਾਲ ਮੇਂ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਕਥਾ ਕੇ 9ਵੇਂ ਵਾ ਅੰਤਿਮ ਦਿਨ ਕੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਪੂਜਨ ਕੇ ਸਾਥ ਹੋਈ। ਤੋ ਇਸ ਕਥਾ ਕੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਸ਼੍ਰੀ ਕਾਸ਼ੀ ਧਰਮ ਪੀਠਾਧੀਸ਼ਵਰ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸ਼ੰਕਰਾਚਾਰਿਆ ਸਵਾਮੀ ਨਾਰਾਇਣਾਨੰਦ ਤੀਰਥ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਉਪਸਥਿਤ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਭਗਤੋਂ ਕੋ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਤਸੰਗ ਕੇ ਬਿਨਾਂ ਨਾ ਤੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਔਰ ਨਾ ਹੀ ਮੋਹ ਮਾਇਆ ਸੇ ਛੁਟਕਾਰਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਵਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੰਤ ਕਾ ਕਸ਼ਣ ਔਰ ਅੰਨ ਕਾ ਕਸ਼ਣ ਵੀ ਬਰਬਾਦ ਕਭੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ। ਇਸ ਅਵਸਰ ਪਰ ਸ਼੍ਰੀ ਦੇਵੀ ਤਾਰਾ ਮੰਦਿਰ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਕੇ ਕੋਸ਼ਾਧਿਅਕਸ਼ ਪਵਿੰਦਰ ਬਹਿਲ, ਯਸ਼ ਚੱਡਾ, ਸ਼੍ਰੀ ਦੇਵੀ ਤਾਰਾ ਮੰਦਿਰ ਕੇ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਸੇਵਾਦਾਰ ਰਮਨ ਸ਼ਰਮਾ, ਅਜੇ ਮਲਹੋਤਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਰੂਪ ਸੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਕਰ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੇ। ਇਸ ਅਵਸਰ ਪਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹਰੀਕਾ ਝਾ, ਕੈਸ਼ੀਅਰ ਭਗਵਾਨ ਦਾਸ, ਪੂਰਵ ਪ੍ਰਧਾਨ ਏਵਮ ਪਤੰਜਲੀ ਯੋਗ ਸਮਿਤੀ ਕੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪ੍ਰਭਾਰੀ ਅਜੇ ਮਲਹੋਤਰਾ, ਅਸ਼ੋਕ ਮਹਿਰਾ, ਵੇਦ ਪ੍ਰਕਾਸ਼, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਕੇ ਵਰਿਸ਼ਠ ਨੇਤਾ ਤੇਜ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ, ਅਸ਼ੋਕ ਸ਼ਰਮਾ व मनोज मिश्रा भी शामिल रहे। जानतर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत के साथ संदीप शर्मा की रिपोर्ट।
बंधो सदा शिव समारंभां श्री शंकराचार्य मध्यमां अस्मदाचार्य पर्यंतां वंदे गुरु परंपरां अस्माकं अधिमंचं देवी प्रमाणाः शास्त्र संरक्षकाः सत्य सनातन धर्मस्य प्रचारकाः स्वज्ञानेन स्वतपोबलेन अंधे तपसे निमग्न जनान सन्मार्ग भगत जी आए हैं, इन्होंने इतने दिन सेवा दी है, इनका भी बहुत बहुत आभार। और आम आदमी तक जो चैनल हमारे बीच में रोजाना लाइव करके आप लोग दिखा रहे थे, लिंक भेज रहे थे, उनका भी आभार। जो लाइव हमारे बीच में संत वाणी चैनल में आ रहा है, उनका भी लिंक आ रहा था, लाइव भी चल रहा है, इनका भी बहुत बहुत आभार। अब आरती होगी, आरती के बाद सभी लंगर ग्रहण करके जाएंगे। ओम बोलिए गुरुदेव भगवान की। अब मैं जिन जिन का नाम लूंगा माल्यार्पण के लिए, वो आगे आएंगे और गुरु जी को माल्यार्पण करेंगे, आशीर्वाद प्राप्त करेंगे। और हमारे नारायण सेवा समिति के रीढ़ की हड्डी है ये खजांची साहब हैं, अपने बहन जी के साथ गुरु जी को माल्यार्पण करेंगे और गुरु जी से आशीर्वाद प्राप्त करेंगे। सत सनातन धर्म की जय हो। Yeah.
नौ दिनों तक हम और आप सब राम हाल में बैठ करके राम कृपा पाने के लिए, राम का दर्शन करने के लिए, राम कथा का क्रम चलता रहा। विनायक वाणी गणेश जी, हमारे गणेश जी की वंदना, सरस्वती की वंदना, गुरु जी की वंदना मानस की गई, शंकर पार्वती की वंदना की, शास्त्र कृपा प्राप्त होती है। शास्त्र कृपा के लिए वाणी विनायक का वंदन करना अनिवार्य है। गणेश जी कहा रहते सिरोभाग में रहते हैं, मस्तक में रहते हैं, ऊपर रहते हैं, और वाग्देवी जीवा पर निवास करती है, दोनों का बड़ा मेलजोल है। दिमाग भी ठीक होगा तो बोलना भी ठीक होगा ना। जब किसी का दिमाग ठीक नहीं होता है, मस्तक ठीक नहीं होता है, जब किसी का ज्ञान अशुद्ध होता है, देह देह में आसक्ति होती है, और देह देह को ही मैं मेरा मानता है, उसका ज्ञान अशुद्ध है, चाहे इतना पढ़ा लिखा हो, चाहे बंधन में हो, उसका ज्ञान ही अशुद्ध है। दिमाग भी ठीक हो तो बोलना भी ठीक होगा, अगर दिमाग ठीक नहीं होगा, मस्तक ठीक नहीं होगा, आपका ज्ञान शुद्ध नहीं होगा, तो आपकी वाणी सही नहीं निकलेगी। फिर आप जिस घर में हो वहीं झगड़े होंगे, जिस मोहल्ले में, जिस ग्राम में, जिस राष्ट्र में है वहीं आप अशांति में रहोगे। शांति में रहने के अधिकारी नहीं है। शांति में रहना है तो राम कथा सुनकर के अपने मस्तक को ठीक करो, ज्ञान को शुद्ध करो, ज्ञान को पवित्र करो। प्रथम तो धन्य हमारे नारायण सेवा समिति के सभी पदाधिकारी, हरिकांत जी झा बहुत अच्छे अध्यक्ष हैं ये। इनकी विशेषता है कि इनको हम कोई भी आदेश देते हैं तो अभी तक इन्होंने मना नहीं किया, और उत्तम व्यक्ति वही है ये आदेश का पालन। आज्ञा सम्न सुचाहिर सेवा, स्वामी की आज्ञा पालन करना ही सबसे बड़ा धर्म होता है, और सेवक का सबसे बड़ा धर्म वही होता है जो गुरु जी की आज्ञा का पालन करता है। सरकारी सर्विस करता हो तो वहां बड़े अधिकारी की आज्ञा का पालन करना है। श्रद्धा विश्वास भवानी।
धर्म किसके पुत्री के हैं? पार्वती जी। और विश्वास किसके पुत्री के हैं? शंकर जी। तुम्हारे जीवन में विश्वास नहीं है तो 20 साल तक भूमि पर भी पूजा करते हो, धर्म मिलने वाला नहीं है। ध्यान रखना है, 20 साल पूजा करो, जहाँ वही रहो, विश्वास पूजा करो, विश्वास पूजा सेवा करो तो फल मिलेगा। और श्रद्धा रखो, मनुष्य के जीवन में श्रद्धा है वही पार्वती है, भवानी है, भवानी ज्ञान क्या है इसलिए होता है, सिद्ध है ये जानकर, तो उसमें हम अपने पैर पर खड़े हो जाते हैं। और छोटा बच्चा अपने पैर पर खड़े नहीं होता है तो माँ उसे गोद में लेती, और बड़े बच्चे को बड़ी गोद में लेती, वो अपने पैर पर चलेगा, अपने पर बाजार जाएगा, सामान ले आएगा, धंधा करेगा, नौकरी करेगा, तनख्वाह लेगा, खर्च करेगा, सब करेगा, परिवार संभालेगा। और छोटे बच्चे को भूख लगेगी तो माँ ही खिलाएगी पिलाएगी, साथ ले जाएगी, और सोची कहीं टक्कर न लग जाए, अपने साथ में ठीक से रखेगी पकड़ करके उसको। आग में बच्चे अगर हाथ जाएगा तो माँ तुम खींच लेगी, बच्चे को तो पता नहीं है। संसार में भोले भाले जो लोग हैं उनको पता नहीं है कि ये खाने से रोग होगा, ये बोलने से रोग होगा, ये भोगने से रोग होगा। ये संसार के छोटे बच्चे अज्ञानी हैं, इनको तो पता ही नहीं है। कोई जेल चला जा रहा है, कोई अस्पताल मर रहा है, कोई कोर्ट की तरीफ फंस रहा है, इससे सिद्ध है कि बिल्कुल ये भोले बच्चे हैं, इन्होंने सहारा छोड़ दिया है भगवान का उनका। फिर मत कहना कुछ करना से धर्म की उत्पत्ति होती है। श्रद्धा बिना होती है, और श्रद्धा के बिना धर्म नहीं होता है, विश्वास के बिना कोई सफलता सिद्धि नहीं मिलती है। श्रद्धा विश्वास ईश्वर कृपा से प्राप्त होते हैं, तो ईश्वर कृपा से मनुष्य का शरीर मिला है, और ईश्वर कृपा से सबको ईश्वर ने श्रद्धा विश्वास दिया कि नहीं दिया? श्रद्धा विश्वास झूठ में लगाए बैठे हो। नाम जपन क्यों छोड़ दिया श्रद्धा विश्वास के बिना।
पंजाब में जब भी हमारा सत्संग कार्यक्रम पहले से होता रहा है, क्या है कम से कम 30 सालों से कार्यक्रम लगातार चल रहा है, तब से ये हमारे संदीप शर्मा जी अपने हलचल में और सारे पंजाब में और कहाँ कहाँ चलता है हलचल, कहाँ कहाँ चलता है, हरियाणा हिमाचल, हरियाणा हिमाचल प्रदेश पूरी पंजाब में जो ये कार्यक्रम चलता है, इसलिए हलचल मचाते हैं, क्या है सत्संग की धार्मिक कार्य की और भी जितने भी क्या है ये सब रिकॉर्डिंग करके हलचल के माध्यम से लोगों के हृदय में हलचल पैदा करते थे कि क्या है राम कथा भी सुननी चाहिए, सत्संग भी करना चाहिए, मनुष्य के जीवन के लिए भी एक औषधि है, उससे हृदय का रोग कम हो जाता है जो निरंतर भगवान की कथा सुनता है और तन मन धन से खर्च करता है और ठीक से सुनता नहीं है, तन मन धन से खर्च नहीं करता है तो फिर अस्पताल में कितना पैसा खर्च होगा और जितना बिल बन जाएगा चुपचाप देना पड़ेगा, फिर नहीं करोगे बोलो, फिर लापरवाही नहीं करोगे, वहाँ सब खर्चा लगेगा, कोर्ट कचहरी में पूरा खर्चा लगेगा और यहाँ तो सस्ते में निपट जाओगे तुम लोग और फिर क्यों परेशान हो रहे हो, धर्म के श्री काशी धर्म पीठाधीश्वर जगतगुरु शंकराचार्य स्वामी नारायण आनंद तीर्थ महाराज जी ने कथा समाप्ति के पश्चात सिद्ध शक्तिपीठ श्री देवी तुला मंदिर के सरोवर तटवासिनी माँ त्रिपुर माली के धाम में माथा टेक आशीर्वाद प्राप्त किया। इस दौरान श्री काशी धर्म पीठाधीश्वर जगतगुरु शंकराचार्य स्वामी नारायण आनंद तीर्थ महाराज जी ने कहा कि शिव के बिना शक्ति अधूरी है और शक्ति के बिना शिव, वहीं उन्होंने कहा कि संसार की सभी मनुष्यों को चाहिए कि शिव के साथ शक्ति की भी पूजा की जाए, तभी हमारी पूजा का पूर्ण फल प्राप्त होगा। इस दौरान मंदिर के पुजारियों द्वारा फूलमाला व मां की चुनरी भेंट कर पूज्य स्वामी जी को सम्मानित किया गया। सबसे पर अजय मल्होत्रा, श्री देवी तालाब मंदिर के सेवादार रमन शर्मा व अन्य सेवादार भी उपस्थित रहे। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत की रिपोर्ट। शिव और शक्ति का अभिन्न संबंध है, क्या है शिव और शक्ति एक दूसरे के दोनों के पूरक हैं, भगवान शिव में उनकी शक्ति वैसी रहती है जैसे जल में शीतलता स्वाभाविक है, जैसे अग्नि में उसकी दाहक शक्ति रहती है, अग्नि से उसकी दाहकता को अलग कैसे करती है, ऐसे शक्ति का पूजन करने से शिव प्रसन्न होते हैं। जो लोग शक्ति की पूजा करना चाहे वो शक्ति करें, जो शिव का पूजन करना चाहे शिव पूजन, पर उसमें शिव की पूजा करने से शक्ति प्रसन्न होती है, शक्ति की पूजा करने से शिव प्रसन्न होती है और ये शक्ति अनादि है, अनंत है, शाश्वत है, भक्तों पर अनुग्रह करने के लिए एक ही शक्ति विभिन्न रूपों में विभिन्न नामों में प्रकट होती रहती है। ऋग्वेद का मंत्र एकम सत विप्रा है बहुधा वदन्ति ही, एक ही सत वस्तु है, जैसे विद्वान जन भक्त लोग अनेक नामों से अनेक रूपों से पुकारते, एक ही शक्ति जब सगुण साकार के रूप में व्यक्त होती है तब लोग कहते हैं कि यह त्रिपुरमालिनी है, ये महाशक्ति है, ये उमा है, रमा है, ब्रह्माणी है, ये सब उनके अनेक नामों में उनकी पूजा होती है। तो जो लोग यहाँ पर 51 शक्तिपीठों में जालंधर में ये प्रमाणिक पीठ है, पुराणों देव शास्त्रों में शिवपुराण में वर्णन किया गया है, देवभाग पुराण में वर्णन किया गया है, तो पुराण हमारे जितने शास्त्र हैं वो सनातन धर्म के सब प्रमाण हैं, वेद शास्त्र ही सनातन धर्म के आधार हैं, वेद प्रतिपादित धर्म वही सनातन धर्म है, उसी सनातन धर्म की रक्षा के लिए भगवान के सारे अवतार हुए हैं, इसलिए हमें और आप सबको शासन प्रशासन को धर्म की रक्षा का काम करते रहना चाहिए, धर्म की रक्षा में सहयोग करना चाहिए, धर्म की बात करने वाले, धर्म का कार्य करने वाले, धर्म का संकल्प करने वाले धर्म रक्षक भगवान श्री राम और उनकी सेना में शामिल होने वाले सब लोग, उनके सब कल्याण की मंगल कामना है, आप सब लोग कल्याण की मंगल कामना है, निरंतर धर्म पथ में चलते रहो, धर्म में हमारी गति बनी रहे, हमारी श्रद्धा बनी रहे और इसी में सबका कल्याण और सारी विश्व का भला है। धर्म की रक्षा के लिए
संजीव जी, धर्म की रक्षा के लिए राम भगवान सीता ने कितने दुखों कष्टों को सहन किया। माता पिता गुरु की आज्ञा शास्त्र की आज्ञा अगर सुख से आराम से हो जाए तो सभी धर्म मान करके पालन करेंगे, लेकिन कठिनाई में आकर के संकट में आकर के भी जो अपने कर्तव्य और धर्म का प्रत्याग नहीं करता है वो श्रेष्ठ होता है। इसलिए किसी को डरना नहीं घबराना नहीं है, कठिनाई आए परेशानी आए ये सब आपको महान बनाने के लिए आते हैं, और आप अपने आत्म उन्नत के रास्ते में चलते रहो, कल्याण के पथ में चले रहो, निर्भय होकर के सनातन धर्म की रक्षा करते रहो। देवी की शक्ति कलयुग में पूजा बड़ी विशेष कल्याणकारी है, इसलिए मंगलकारी है, आप लोग सब दर्शन करते रहो, पूजन करते रहो और सहयोग करते रहो। 3 अक्टूबर दिन गुरुवार को शारदीय नवरात्रि शुरू हो रही है, इसी के तहत घर मंदिरों में माता के दरबारों को सजाने का कार्य जारी है। सिद्ध शक्तिपीठ श्री देवी तालाब मंदिर के साथ साथ शहर के विभिन्न मंदिरों में नवरात्रों की तैयारियां जारी है। मंदिरों को पूरी तरह से रंग बिरंगी लाइटों से सुसज्जित करने का कार्य भी आरंभ हो चुका है। इसी के तहत नवरात्रों की तैयारियों को लेकर श्री देवी तालाब मंदिर प्रबंधक कमेटी की अध्यक्षता में एक बैठक बुलाई गई, जिसमें श्री देवी तालाब मंदिर प्रबंधक कमेटी के कोषाध्यक्ष पविंदर पहल व मंदिर के सेवादारों ने भाग लिया, और बैठक में सेवादारों की नवरात्रों को लेकर ड्यूटियां भी लगाई गई। इस अवसर पर कोषाध्यक्ष पविंदर पहल ने बताया कि श्री देवी तालाब मंदिर प्रबंधक कमेटी के प्रधान क्षेत्र विज महासचिव राजेश विज उप प्रधान ललित गुप्ता की देखरेख में 3 अक्टूबर से आरंभ हो रहे नवरात्रों को लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई हैं, जिसके उपलक्ष्य में 3 अक्टूबर को मासिक चौकी जो कि माँ के पावन दरबार में होती थी वह निर्माण कार्यों के चलते 3 अक्टूबर को मातृपुर माननीय जी के दरबार में होगी, तो वहीं 4 अक्टूबर को साप्ताहिक चौकी मातृपुर माननीय दरबार एवं बाकी के सभी नवरात्रों की भजन संध्या माँ के पावन दरबार में साय 7:30 से रात्रि 9:30 बजे तक होगी, जिसमें प्रसिद्ध भजन गायक रोजाना माँ का गुणगान करेंगे। इसके साथ ही 6 अक्टूबर दिन रविवार को माँ के पावन दरबार में 108 ज्योतों के पाठ किए जा रहे हैं। श्री दुर्गा स्तुति पाठों की श्रृंखला के बाद भक्तों को व्रत वाला लंगर प्रसाद के रूप में मिलेगा। इस अवसर पर सेवादार राकेश राजीव भसीन विपन अग्रवाल बलदीप धीमान ललित जोशी अभिषेक सेठ अश्विनी हांडा ललित वासन मिधांश गुप्ता मधुसूदन मास्टर हरिचंद शिव सहगल ललित शर्मा वरुण शर्मा सहित अन्य भक्तजन भी उपस्थित रहे। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत की रिपोर्ट। आज सारे जाने थी देवता मंदिर के सेवादार सारे को इकट्ठे हो गए, क्योंकि महारानी ने शुभ नराते जिड़ी की नराते दे विच हर महीने जिड़ी पहले वीरवार चौकी होती है वो साढ़े आ के पहले नराते 3 तरीक नु वीरवार होती है वो त्रिपुर माली माता दे आगे चौकी होएगी, और शुक्रवार नु भी त्रिपुर माली महादेव की चौकी जिस तरह होती है उदी होएगी। उस तो बाद सैटरडे तो सारे नराते भवन के विच सैटरडे तो रात को जी महाराणी का गुणगान होंगे अमीर भवन के स्टार्ट होगा अपनों नराते तक 108 ज्योतों का पाठ एतवार को सवेरे 8 बजे शुरू मेन भवन के महाराणी का दरबार के होएगा, जिदा पहले होंगे से उदा ही 8 तरीक होएगा 10:30 बजे भोग पै गया, उस तो बाद महाराणी का नगर हाल के सारे दिता जाएगा। 3 तरीक न वीरवार की चौकी के सारे परिवार शहर वासी सारे गुम घुमा के पहले नाते में पहुंचन और महाराणी का आशीर्वाद प्राप्त कर। जय माता दी, जय श्री माता दी। 3 तरीक को पहले नाते वाले दिन श्री अशोक शर्मा और आशीष शर्मा जी चौकी कर रहे हैं। सैकेंड फ्राइडे कौन देव चंचल जी आस्ट्रेलिया देव चंचल आस्ट्रेलिया सारे पंजाब भर दिया पार्टियां सारिया आके जी महाराणी रात को गुणगान कर रहे हैं, तो उस तरह ही गुणवान महाराज जीतला मंदिर के गुणवान होगा, उस तो बाद सारा लंगर प्रसाद दिता जाएगा, सारे महाराज का आशीर्वाद प्राप्त कर और आके महाराणी से अरदास कर कि उदो सारे चढ़ दिया कलंग विच जय माता। सिद्ध शक्तिपीठ श्री देवी तला मंदिर के पावन दरबार में साप्ताहिक भजन संध्या का आयोजन किया गया, जिसमें भजन गायक मुकुल एम्पाटी चरंद्र वालों ने गणेश वंदना को गाकर इस भजन संध्या की शुरुआत की, जिसके बाद भजन गायक ने मां के सुंदर भेंटों का गुणगान कर उपस्थित भक्तों को झूमने पर विवश कर दिया। इस मौके पर श्री देवी तालाब मंदिर प्रबंधक कमेटी के कोषाध्यक्ष पविंदर बहल अवतार कवि साधु रामकालिया सेवादार मास्टर हरिचंद शिव सहगल कपिल सहगल ने गायक मुकुल एंड पार्टी चरण धरवालों को स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित किया।
जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत की। आशीर्वाद लेते हुए कहना है वो आता होगा आज जिस पीर बने होगा
सिद्ध शक्तिपीठ श्री देवी तालाब मंदिर के पावन प्रांगण में स्थित ट्रस्ट महाकाली मंदिर में साप्ताहिक भजन संध्या का आयोजन किया गया, जिसमें भजन गायक सुखविंदर हैप्पी ने गिनीश वंदना को गाकर इस भजन संध्या की शुरुआत की। इस मौके पर मंदिर कमेटी के सदस्य योगेश्वर शर्मा, शोक सोक्ति नरेंद्र सहजपाल, चंद्रमोहन ढिंगरा ने भजन गायक सुखविंदर हैप्पी को माँ की चुनरी देकर सम्मानित किया। इस अवसर पर संजीव साहनी, सोहनलाल, किरण कुमार, राजेंद्र मदान, यशपौर, गोवर्धन गोंधी, नरेंद्र शर्मा सहित असंख्य भक्तजन भी उपस्थित रहे। जालंधर से हज्जर के लिए कैमरामैन सुदेश भगत की फैक्ट्री में हुआ धमाका, 3 लोग हुए घायल। जालंधर कमिश्नरेट पुलिस ने फर्जी डिग्री बनाने वाले गिरोह का किया पर्दाफाश, 196 फर्जी डिग्रियों सहित 2 को किया काबू। इसके साथ ही अब तक की गतिविधियां समाप्त होती हैं और ताजा जानकारी के लिए देखते रहिए हलचल।